यहाँ एलिफेंट है, देखिए देख सकते हो गाइस, कितनी हाइट में हम लोगों ऊपर में है। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। की हालचाल आप सबके। आज हम लोग निकले हैं फ्रेंड सर्कल में, जो बुरला का पीछे वाला जो डैम है वहाँ। और इससे पहले भी मैं शूट किया था, प्रॉपरली नहीं शूट किया था। आज मैं करूँगा शूट था वाटर पार्क। तो और अभी हम लोग कुछ चिप्स वगैरह और कोल्ड ड्रिंक ले रहे हैं, उसके लिए रुके हैं। और साथ में अपना सूरज बाबा। कैसा फील हो रहा है बाहर निकल के? लॉकडाउन के बाद हम लोगों का पहला ये फ्रेंड सर्कल टूर है, छोटा सा है, 25 किलोमीटर का। भाई हम लोग ऑन द वे हैं, कोल्ड ड्रिंक ले ली है। आगे संजोग भाई और फिरोज। तो चलो चलते हैं, गाड़ी में बैठते हैं और आगे कंटिन्यू करते हैं। वाटरफॉल के लोकेशन में पहुंच चुके हैं, यहाँ से ऊपर जाना है। तो चलिए चलते हैं। गाइस, हम लोग वाटरफॉल पहुंच चुके हैं। ये अभी स्टार्टिंग है, देख सकते हो छोटे छोटे वाटरफॉल है यहाँ पे। हम लोग भाई इंजॉय कर रहे हैं, देख सकते हो आप। मज़ा आ रहा है गाइस, यहाँ पे आके इतनी ठंडी हवाएं चल रही है। यहाँ पे देख सकते हो पत्ते हिल रहे हैं और काफ़ी हाइट में हम देख सकते हो वहाँ से लोग आ रहे हैं। देखो वहाँ से लोग आ रहे हैं, ठंडा पानी, मज़ा आ गया गाइस। एक बार पानी पूछा वाटरफॉल आओ बुर्ला के पास। गाइस देख सकते हो पानी इतना ठंडा लग रहा है। हम लोग नहा चुके हैं, आधा मेरे देखो कपड़े पूरे गीले हो चुके हैं। मज़ा आ रहा है। काफ़ी मज़ा आ रहा है। हम लोग कार में आए हैं, इधर बहुत इंजॉय कर रहा है। संजोग भाई पहली बार आए हैं, उनको मैं टूर करा रहा हूँ। तो कैसा लग रहा है भाई पहली बार आके? बढ़िया लग रहा है, ज़बरदस्त। ओके, तो ये भी इंजॉय कर रहे हैं। अभी हम लोग देवरीगढ़ जा रहे हैं। अभी सोच रहे हैं, अगर होगा तो ज़रूर वहाँ का जंगल टूर भी करा देंगे। जैसा पॉसिबल रहेगा वैसा करेंगे अपने। तो चलो देखते हैं आगे। बस
के साथ फिर चलते हैं न्यू डेस्टिनेशन। पोपट हो गया, देवरीगढ़ वाइल्ड सेंचुरी बंद है तो हम लोग अभी अंदर जा नहीं सकते, बस बाहर से नज़ारा देख लो। ये है देवरीगढ़ वाइल्ड सेंचुरी, यहाँ आए थे, अंदर जाने का परमिशन नहीं है। और वहाँ पे एलिफेंट है, देखो वो रहा एलिफेंट दिखा रहा हूँ, एलिफेंट है।